Starting with the name of Allah Almighty, who is the most beneficent and merciful. I am Tanveer Anwar. Welcome to Tanveer's Ideas. In this video, I will discuss the three sounds of ED. The words ending with the letters ED have three sounds. वो अल्फाज जिनके आखिर पर हरूफ ईडी आता है, मसलन नीडेड, तो अक्सर ये अल्फाज वर्ब की थर्ड फॉर्म होते हैं. ठीक है. पास्ट पार्टिसिपल अल्फाज होते हैं. इन अल्फाज में ईडी की तीन मुख्तलिफ साउंड्स होती हैं. लेट्स स्टार्ट. The first sound is ta. The words ending with the letters P, K, SH, CH, SXF. If we add the letters ED at the end of these words, we pronounce the ta sound at the end of these words. जो अल्फाज P, K, SH, CH, SXF के साथ एंड होते हैं, जिनके आखिर पर P, K, SH, CH, SXF आता है, अगर उनके साथ हम ED आखिर पर लगा देते हैं, ऐड करते हैं, तो हम टा साउंड आखिर पर इन अल्फाज के साथ प्रोनाउंस करते हैं. लेट्स डिस्कस दीज एग्जाम्पल्स. जिन अल्फाज के आखिर पर P, K, F, S, X, CH, SH आता है, फॉर एग्जाम्पल P वाले जो अल्फाज हैं, जिन अल्फाज के आखिर पर P आता है, ड्रॉप्ड, ड्रॉप्ड, हेल्प्ड, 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 टा साउंड एंड पर पढ़ेंगे. के जिन अल्फाज के आखिर पर आता है, लुक्ड, लुक्ड, थैंक्ड, थैंक्ड. लुक के आखिर पर देख लें के आ रहा है, सो एफ वाले अब देखते हैं. एफ जिन अल्फाज के आखिर पर आता है, स्निफ, स्निफ, स्निफ के साथ अगर ईडी आ जाता है, स्निफ्ड, स्निफ्ड. पफ, पफ के साथ हम ईडी ऐड करते हैं तो पफ्ड, पफ्ड. एस जिन अल्फाज के आखिर पर आता है, जैसे मिस, अगर ईडी लगा देंगे तो क्या बन जाएगा, मिस्ड, मिस्ड. किस्ड, किस्ड. जिन अल्फाज के आखिर पर एक्स आता है, फॉर एग्जांपल फिक्स, फिक्स के आखिर पर क्या आ रहा है, एक्स, तो अगर ईडी ऐड कर देंगे तो कैसे पढ़ेंगे, फिक्स्ड, फिक्स्ड. वैक्स, वैक्स के आखिर पर एक्स आ रहा है, तो ईडी साथ मिला लेंगे या लिख लेंगे तो वैक्स्ड, वैक्स्ड पढ़ेंगे. जिन अल्फाज के आखिर पर सी एच आता है, फॉर एग्जांपल वॉच, वॉच के आखिर पर सी एच आ रहा है, तो ईडी अगर साथ ऐड कर लेंगे तो वॉच्ड पढ़ेंगे, वॉच्ड. रीच, रीच के आखिर पर सी एच आ रहा है, अगर ईडी साथ ऐड करेंगे तो वॉच्ड, वॉच्ड. एस से जिन अल्फाज के आखिर पर आता है, जैसे वॉश और पुश, तो इन अल्फाज के साथ ईडी ऐड करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, वॉश्ड, वॉश्ड, पुश्ड, पुश्ड. लेट्स मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट स्लाइड. सेकेंड साउंड है डा साउंड, डा साउंड. द वर्ड्स एंडिंग विद द लेटर्स B, G, I, J, M, N, O, U, V, Z. We pronounce da at the end of these words if we add ed at the end. वो अल्फाज जिनके आखिर पर हरूफ B, G, I, J, M, N, O, U, V, Z आते हैं, उन अल्फाज के साथ हम अगर ed ऐड कर देते हैं तो उन अल्फाज के साथ आखिर पर डा प्रोनाउंस करते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल बी, जिन अल्फाज के आखिर पर बी आता है, अगर ई डी ऐड कर देते हैं, जैसे रब है, रब बी एंड पर आ रहा है और ई डी एंड पर ऐड करते हैं तो रब्ड. जी, जिन अल्फाज के आखिर पर जी आता है, जैसे हग, हग के साथ ई डी ऐड करें तो हग्ड. नेक्स्ट आई है, ट्राई के साथ अगर ई डी ऐड करेंगे तो ई डी से पहले आई आता है, तो इसके साथ हम प्रोनाउंस डा करते हैं, ट्राइड. एल, एल कॉल के आखिर पर आ रहा है तो ईडी के साथ हम कॉल्ड पढ़ेंगे. एम, एम ब्लेम में एम एंड पर आता है, ईडी के साथ ब्लेम्ड पढ़ेंगे, ब्लेम्ड. एन, क्लीन के आखिर पर एन आ रहा है तो ईडी के साथ क्लीन्ड पढ़ेंगे. नेक्स्ट ओ है, सेलो के आखिर पर ओ आ रहा है तो ईडी के साथ क्या पढ़ेंगे, सैलोड. यू, फ्लू, फ्लू के आखिर पर यू आता है अगर ईडी साथ आता है तो इसके साथ क्या प्रोनाउंस करेंगे आखिर पर, फ्लूड, फ्लूड.
जिन अल्फाज के आखिर पर वी आता है, फॉर एग्ज़ाम्पल लव अगर ईडी के साथ आता है तो ईडी से पहले वी आता है, सो लव्ड पढ़ेंगे, लव्ड। जी बस, बस के आखिर पर जी आता है तो ईडी साथ आएगा तो कैसे प्रोनाउंस करेंगे, बस्ट, बस्ट। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, इट। नेक्स्ट जो थर्ड साउंड है, इट साउंड है, ठीक है। द वर्ड्स एंडिंग विद द लेटर्स टी आर डी, वी प्रोनाउंस इट एट द एंड ऑफ द ई डी एंडिंग। वो अल्फाज जिनके आखिर पर टी आता है या डी आता है, इनके साथ अगर ई डी ऐड हो जाता है तो हम इनके आखिर पर इट प्रोनाउंस करेंगे, इट। जैसे टी वाले अल्फाज हैं वांट और विजिट, तो इनको कैसे प्रोनाउंस करेंगे अगर ई डी साथ आ जाता है, वांटेड, वांटेड, विजिटेड। डी वाले अब अल्फाज देखते हैं, जैसे डिसाइड, डिसाइड के साथ अगर ई डी साथ लगाते हैं तो एंड पर डी आता है, और कैसे इसको प्रोनाउंस करेंगे, डिसाइडेड, डिसाइडेड। नीड, नीड के आखिर पर डी आ रहा है, ई डी अगर साथ ऐड करेंगे तो नीडिड, नीडिड।